हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपना चैनल रामबाण मेडिसिन में, जहां ऐसे ही मेडिसिन से रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूं। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा बेनाड्रिल कफ सिरप के बारे में। इसका कंपोजिशन, यूज, डोज, साइड इफ़ेक्ट, प्राइस। इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा इसकी कंपोजिशन के बारे में। बेनाड्रिल सिरप में जो कंपोजिशन है वह डिफेन हाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड 14.8 mg होता है और एमोनियम क्लोराइड 138 mg होता है और सोडियम सिट्रेट 57.3 mg पर 5 ml में होता। दोस्तों, बेनाड्रिल कफ सिरप जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी द्वारा बनाया गया है। इसका 50 ml का प्राइस 75 रुपये में आपको किसी भी मेडिकल स्टोर में आसानी से मिल जाएगा। तो दोस्तों, अब मैं आपको बताऊंगा कि यह सिरप किस किस कंडीशन में यूज़ किया जाता। तो दोस्तों, बेनाड्रिल सिरप को खांसी और जुकाम को ठीक करने के लिए प्रयोग में लाया जाता। ये बहती नाक, छींक, गले में खराश और आँखों से पानी आने जैसे परेशानी से राहत देती है। इसके अलावा सांस की नली में किसी भी प्रकार के जमा हुआ पदार्थ को बाहर निकालने में मदद करता। आपके फेफड़ों से बलगम और जमाव को साफ करने में मदद करता। तो दोस्तों, अब हम बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो दोस्तों, गर्भवती महिला या स्तनपान कराने वाली महिला इस सिरप को लेने से पहले अपनी डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। बाकी इस सिरप का ज़्यादा कुछ साइड इफ़ेक्ट नहीं देखा गया, लेकिन फिर भी अगर किसी व्यक्ति को किसी भी प्रकार का कोई परेशानी होता है तो अपने डॉक्टर से ज़रूर मिले। तो दोस्तों, अब हम बात करते हैं इसके डोज के बारे में। तो दोस्तों, जो व्यक्ति 18 साल से ऊपर है वह इस सिरप को 10-10 ml दिन में 3 से 4 बार ले सकता कुछ खाने के बाद। और जो 12 से 17 साल तक के जो बच्चे हैं वह इस सिरप को 7.5 ml ले सकता है दिन में 3 बार। और जो बच्चे 6 से 12 साल के हैं वह इस सिरप को 5-5 ml दिन में 3 बार ले सकता है। और जिस बच्चे का उम्र 4 से 6 साल तक है वह इस सिरप को आधी चम्मच यानी 2.5 ml दिन में 3 बार ले सकता। और 4 साल से नीचे उम्र के बच्चे इस सिरप को ना लें। दोस्तों, यह सिरप आपके जानकारी के लिए बताया गया है। बिना डॉक्टर के सलाह के कोई भी मेडिसिन का यूज़ ना करें। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।